इंतजार की खुशबू। चांदनी बाग की गलियां। 1940 ईस्वी का दहली। वक्त जैसे ठहर गया था। चांदनी बाग की गलियां नीम अंधेरे में लिपटी हुई थीं, जैसे कोई पुराना ख्वाब जो बार बार आंखों के सामने आता है मगर मुकम्मल नहीं होता। पुराने हवेली नुमा मकानों के झरोकों से हल्की हल्की रोशनी झांकती, जैसे हर खिड़की के पीछे एक उनकही कहानी हो। उन गलियों में मिट्टी की सूंधी खुशबू बस जाती, जिसमें चाय की भाप और पुरानी मौसीकी की मध्यम सरगोशियां घुली होती। एक छोटे से मकान की छत पर रोज शाम को एक नौजवान बैठा दिखाई देता, अमान। लंबा दुबला संजीदा चेहरा, मगर आंखों में वो चमक जो सिर्फ वो लोग रखते हैं जिनके दिल में मोहब्बत पेल रही हो। इसके हाथों में एक पुराना हारमोनियम होता और गिल्ली में हर तरफ उसके स्वार बखर जाते। आवाज में ऐसा जादू था कि चाय वाला भी चाय बनाना रोक देता, बच्चे शोर करना भूल जाते और औरतें अपनी बालकोनियों में आ खड़ी होती। और फिर वो आती सामने वाली छत पर। ज़ोहरा, हिजाब में लिपटी जैसे चांद बादलों के पीछे से झांकता हो। वो कपड़े सिखाने आती, मगर उसकी आंखों में कपड़ों से ज्यादा एक इंतजार होता। वो हर बार नजरें चराकर अमान को देखती और अमान के स्वार थोड़े और गहरे हो जाते। ये कोई फिल्मी कहानी न थी। ये खामोश नजरों, ठहरे लम्हों और उन कहे जज्बात की वो दास्तान थी जो सिर्फ दिलों को समझ आती है। मोहब्बत अपनी पहली आहट में नर्म होती है, जैसे फूलों पर शबनम। अमान और ज़ोहरा की कहानी भी ऐसी ही थी। ना कोई बात, ना कोई इकरार, सिर्फ छतें, स्वार और नजरों की रोशनी। फिर एक दिन चांदनी बाग की खामोश फिजा में एक खबर फैल गई, ज़ोहरा की मां सख्त बीमार है। अमान की उंगलियां हारमोनियम पर रुक गईं। दिल में बेचैनी हुई। कुछ कह नहीं सकता था पर चुप भी नहीं रह सकता था। एक सफेद कागज निकाला और लिखा, अगर कोई जरूरत हो तो दरवाजा जरूर खटखाइएगा। कभी रिश्तेदार समझ लीजिए, कभी हमदर्द। खत एक बच्चे के हाथ भिजवा दिया। फिर जैसे एक नया मौसम शुरू हुआ। हर 2 दिन बाद एक नया खत, कभी कोई नात का शेर, कभी मीर की 2 सतरें, कभी सिर्फ खैरियत हो, दुआगो हो। ज़ोहरा कभी जवाब न देती, मगर जब वो छत पर आती तो आंखों में शुक्रगुजारी, खामोशी में कुर्बत होती। फिर जैसे किसी ने अचानक किस्त बंद कर दी हो। ज़ोहरा गायब हो गई। ना छत, ना कपड़े, ना नजरें। अमान पागल सा हो गया। हर शाम हारमोनियम लिए बैठा रहता, मगर स्वार अधूरे रह जाते। फिर खबर आई, ज़ोहरा लखनऊ चली गई है अपनी चची के साथ। माँ का इलाज, शायद नया घर। कोई यकीन नहीं, कोई वदा नहीं। अमान की रातें जागती गईं, दिन धुंधले हो गए। लोग कहते थे आगे बढ़ जा, भूल जा, मगर अमान के लिए ये महज एक जुदाई न थी। ये इसके होने का सवाल था। वो हर दिन अपनी छत पर बैठता, गीत गाता, जैसे आवाज हुआ में कोई निशान छोड़ दे जो ज़ोहरा तक पहुंच जाए। 1 साल, 2 साल, 5, फिर 10। दहली के रंग बदले, महल्ले बदले, लोग बदले, मगर अमान का हारमोनियम वैसा ही रहा। इसके स्वार वही, छत वही, नजरें वही। महल्ले के बच्चे बड़े हो चुके थे, कुछ ने इसे अफक्रन इश्क ओ कहना शुरू कर दिया था। मगर फकीर नहीं था वो एक ऐसा आशिक था जो हर मौसम में वफा की कंदील जलाए बैठा था। बारिश आती तो अमान छत पर भीगता। शायद उसकी ज़ोहरा भी कहीं इसी बारिश में हो। सर्दी में उंगलियां जिम जाती, मगर वो हारमोनियम बजाता। हर साल की ईद पर वो छत पर खड़े होकर चुपचाप इत्र छिड़कता, जैसे इसकी खुशबू ज़ोहरा तक पहुंच जाए। फिर वो शाम आई, वो बारिश, वो घटा, वो लम्हा जिसका जिक्र शायरों ने किया, मगर जिसे अमान ने जिया। बादल गिरजे, बिजली चमकी और अमान की निगाह सामने उठी। छत पर कोई खड़ा था। वही कामत, वही आंखें, वही सुकून। ज़ोहरा। 10 साल बाद वहीं इसी छत पर। हाथ में एक पुराना जर्द हो चुका खत था, वही जो अमान ने बरसों पहले लिखा था। आंखें नम थीं, लबों पर वही पुरानी मुस्कुराहट। अमान हारमोनियम छोड़कर नीचे भागा। दरवाजा खोला और वो सामने थी। पहला लफ्ज़ जो उसने सुना, तुम आए हो। मैं ख्वाब देख रहा हूं। ज़ोहरा ने सिर्फ इतना कहा। मैं हर शाम आती थी दिल में, मगर आज खुद आ गई हूं। 1 हफ्ते के अंदर चांदनी बाग की गलियों में रोशनियों का सैलाब था। अमान और ज़ोहरा का निकाह हो रहा था। वही महल्ला, वही छतें, वही लोग, सब जैसे किसी मुजिज़े का गवाह बनने को बेताब थे।
बारिश फिर से बरस रही थी। निका की दुआ के वक्त आसमान पर एक कौस कज़ा नुमुदार हुई, जैसे कुदरत ने खुद आसमानी मेहर लगा दी हो। अमान ने निका के बाद ज़ोहरा का हाथ थाम कर कहा, मैंने इंतज़ार नहीं किया, मैं तो बस मोहब्बत निभा रहा था। चांदनी बाग की गलियों में फिर से वही खुशबू महक रही थी, मगर अब इसमें मिट्टी और चाय के साथ साथ मोहब्बत की तकमील का रंग भी शामिल था। हर रात अमान और ज़ोहरा छत पर बैठते हारमोनियम के सुआर बजाते और वही खुशबू हर कोने में फैलती, इंतज़ार की खुशबू। क्योंकि सच्ची मोहब्बत कभी मायूस नहीं करती, वो लौटती है मुकम्मल होकर।